नमस्कार फ्रेंड्स। आज हुआ यूँ कि शाम के 5 बजे थे और कान्हा को थोड़ी सी भूख लगी थी और कह रहा था कि हल्का सा मीठा खाना है फटाफट। तो मैंने सोचा चलो तुम्हारी फटाफट से ही बनाई जाती है सिवई, लेकिन बनाएंगे गुड़ की मीठी सिवई। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, बिना दूध के, बिना मावे के और बिना ही घी के, लेकिन बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनने वाली है। इसके लिए मुझे थोड़ी ही बनानी थी। आप ये समझिए 3 आदमी इसको प्रॉपर अच्छे से खा सकते हैं, इस हिसाब से बनकर तैयार होगी। तो आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने गुड़ ले लिया है, भगोने में डाला और जितना गुड़ उससे दुगना पानी डालकर और इसका एक सिरप बना लेना है। चाशनी नहीं बनानी है, बस सिरप बनाकर एक तरफ रखें। फिर रख लें कढ़ाई। कढ़ाई में सिर्फ 1 छोटी चम्मच डाल दें घी। देसी घी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। और फिर सबसे पहले यहाँ पर सारे जितने भी हमें ड्राई फ्रूट्स भूनने हैं आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर मखाना लिया है। मखाने बहुत ज़्यादा पौष्टिक होते हैं, होते तो ये बहुत ही हल्के हैं, लेकिन ये स्वास्थ्य के हिसाब से बहुत भारी होते हैं। ये समझिए इन्हें खाना चाहिए, कैल्शियम से भरपूर होते हैं। तो सबसे पहले मैंने मखाने डाल दिए हैं। आप जितने भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डालना चाहते हैं खूब भरकर डालिए, बहुत अच्छे लगते हैं। और यहाँ मैं अलग अलग नहीं भूनूंगी क्योंकि एक ही जगह डालना है और फटाफट से रेसिपी बनाए हैं, क्योंकि समय सबका ही बहुत ज़्यादा कीमती होता है। तो इसे ऐसा ना करें कि आप अब ये तला अब ये तला। आप इसको सबसे पहले मखाना डाल दीजिए, क्योंकि मखाने को ना काफ़ी समय लग जाता है, धीरे धीरे इनको भूनेंगे। उसके बाद बादाम डाल दिया है और बादाम भी जब अच्छे से हो जाए तो सबसे बाद में डाल दें आप किशमिश। किशमिश जब फूलने लगेगी तो मखाना भी साथ साथ सिकता रहेगा और इसमें बादाम भी अच्छे से सिकता रहेगा, क्योंकि हमें एक ही चीज़ में ये डालना है तो अलग अलग क्यों ही तलना है। फटाफट से बनाते हैं, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और इंस्टेंट रेसिपी है। जब हल्की सी भूख लगी हो और मन करे कि मीठा ही खाना है, तब आप ये बनाकर बच्चों को दीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और यहाँ पर डाल दिया है नारियल। जो सूखा नारियल है ना, आप वही इस्तेमाल कीजिएगा यहाँ पर, वही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर नहीं है तो वो जो पाउडर आता है वो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वैसे लगता है इसमें नारियल का जो सूखा नारियल होता है ना, उसको कद्दूकस करके और वही डालिएगा, उससे ना ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट आता है। और सबसे लास्ट में नारियल डालिएगा, क्योंकि नारियल तो बस डाला और हो गया। किशमिश से भी जल्दी हो जाता है। गैस की फ्लेम को बहुत कम रखते हुए सारी चीज़ें आप भून लीजिए, भूनकर एक प्लेट में निकाल लीजिए। उसके बाद उसी कढ़ाई में ही 1 चम्मच घी और डाल देना है और फिर हमें ले लेनी है सिवैयाँ। मैंने इस प्रकार की सिवैयाँ ली हैं। अगर इस प्रकार की सिवैयाँ हो तो ज़्यादा ही अच्छा है। अगर ऐसी नहीं है बाई चांस, तो जो कटिंग वाली आती ना छोटी छोटी, आप वो भी ले सकते हैं, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। कुछ औरतें घर पे भी सिवैयाँ हाथों से बनाती हैं, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसी घी में ना थोड़ा सा इसे रोस्ट कर लेना है। अगर आपके पास रोस्ट हुई सिवैयाँ हैं, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सा इसको घी में ज़रूर रोस्ट कीजिएगा, उससे ना बहुत अच्छी सी स्मेल आएगी और इसका थोड़ा सा ना और अच्छे से भुन जाएगी। तो इस प्रकार से ज़रूर कीजिएगा। भुनी हुई है तब भी भूनिएगा। और अगर ये मेरे पास तो बिल्कुल सफ़ेदी वाली थी, तो मैंने बिल्कुल धीमी आंच करके उसी घी में अलटते पलटते हुए बहुत अच्छे से इसको भून लिया है। सिवैयाँ ना बहुत जल्दी भुन जाती हैं, तो उसको गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम करते हुए और धीमी धीमी गैस पर ही इसको भूनना चाहिए, क्योंकि ना बहुत जल्दी जलने लगती है, बहुत ही ज़्यादा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और ये एक क्विक रेसिपी है, आप इसको बिल्कुल फटाफट से बना सकते हैं, बिना खोया, बिना दूध, बिना मावा। और देखिए हम घी का भी इस्तेमाल सिर्फ 2 चम्मच कर चुके हैं। और बस जब ये भुन जाएगी ना, तो जो हमने ड्राई फ्रूट्स भून के रखे वो सारे इसमें आप ऐड कर दीजिए। ऐड करने के बाद इसे आप थोड़ा सा खूब चला दीजिए। जैसे कई बार बच्चे ना कहते हैं कि टिफ़िन में आप थोड़ा सा मीठा दे दीजिए मम्मी, तो जैसे दूध वगैरह की चीज़ ना ख़राब होने का डर रहता है, तो आप ये वाली रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। हमारे यहाँ कान्हा को ये रेसिपी ना बहुत ज़्यादा पसंद है, और जब भी उसे हल्का सा मीठा खाने का मन होता है तो मैं अक्सर ये बना देती हूँ, तो बहुत अच्छे से खाता है। और आप इसको जैसे ट्रैवलिंग वगैरह में भी ले जाइए तो ये ख़राब नहीं होती, और लिक्विड नहीं होती है, तो आप इसको अच्छे से हैंडल भी कर सकते हैं।
तो यहाँ पर बस हो गया है, ये अच्छे से भुन गया है। और जो हमारा गुड़ का सिरप है इसको ना ऐसा कीजिएगा कि मैं छानते हुए आपको दिखा नहीं पाई हूँ, लेकिन गुड़ का जो सिरप हमने बनाया था इसको छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। छान कर एक बाउल में आप कर लीजिएगा और इसे एक बार में ही सारा ना डालें, इसे 2-3 बार करके डालें। जितना हमें लगे कि हाँ ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा उतना ही डालें, कम या ज़्यादा ये हो सकता है। तो इसे एक बार में ही ऐसा ना करें कि जितना हमने बनाया है सारा इसमें भर दें, ऐसा ना करें। 2-3 बार करके डालें, एब्जॉर्ब करता रहेगा, थोड़ा थोड़ा डालते रहें और छानिएगा ज़रूर। मैं आपको दिखाना इसमें मेरा मिस हो गया है। तो इसमें बस फिर गैस की फ्लेम को तो हम कम करके और थोड़ा सा इसे सिर्फ 2 मिनट के लिए थोड़ा सा ढक देंगे, ताकि जो सिवैयाँ हैं ना अच्छे से फूल जाएंगी। जो हमने गुड़ का सिरप डाला है उसको एब्जॉर्ब करेंगी और अच्छे से फूल जाएंगी। एक बार बीच में चला दें। चलाने के बाद यहाँ पर डाल दिया है इलायची, कूट ली है 2-3 इलायची और उनका पाउडर मैंने इसमें मिक्स कर दिया है बहुत अच्छी फ्लेवर के लिए। आप इसमें चाहें जितने भी आप इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। ना करना चाहें तो भी बनेगी बहुत अच्छी, तब भी आप बना सकते हैं। और बस इसको बिल्कुल हल्के हाथों से इसको चलाएं और देखिए इसने गुड़ का सिरप जो है वो बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लिया है, इसमें और बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ये बनकर बिल्कुल एकदम रेडी है। आप इसे ना बिल्कुल गर्मा गर्म परोसे तो बहुत ही टेस्टी लगती है और आपकी इच्छा है आप इसे नॉर्मल टेम्परेचर की खा सकते हैं, गर्मा गर्म पेश कीजिए या फिर आप इसे ठंडा भी पेश कर सकते हैं। और जैसे खाने के बाद हल्का सा मीठा खाने का मन है तो आप इसे बनाइए और खाइए, परिवार वालों के साथ एंजॉय कीजिए, आपको ना बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। आज अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उसके लिए बहुत बड़ा थैंक यू और जाते जाते एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऊपर से हमने थोड़ा सा यहाँ पर नारियल डाल दिया है।